बारिश सारी अंदर आती है, पानी सारा अंदर आती है, बस बहुत मुश्किल होती है। जामिया मस्जिद जो कि सलाब 2010 के अंदर शहीद हुई और ਤੇ ਵੀ ਵਜ੍ਹਾ ਕੀ ਹੈ ਕਿਰਨ ਦੀ ਆ ਵਜ੍ਹਾ ਵਾ ਕੱਚੀਆਂ ਆ ਹੀ ਵਜ੍ਹਾ ਨੇ। ਆ ਦੇਖੋ ਸੇ ਭਈ ਆ ਬਾਲਾ ਪਾਇਆ ਹੋਇਆ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਉੱਪਰ ਪੂਰੀ ਸ਼ਤੀਰੀ ਖੜੀ ਹੈ। ਆਪਣੇ ਘਰਾਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਆਪਣੇ ਘਰ ਕੁੱਤਾ ਵੜ ਜਵੇ ਤੇ ਸਾਰਾ ਘਰ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਕਿ ਬਰਤਨ ਚ ਨਾ ਮੂੰਹ ਵੱਜ ਗਿਆ ਹੋਵੇ ਤੇ ਇੱਥੇ ਤਾਂ ਰੱਬ ਦੇ ਕੁਰਾਨ ਪਏ ਹੁੰਦੇ ਆ ਸੋਹੇ ਭਈ ਕਿਆ ਇੱਥੇ ਤਰਾਵੀ ਵੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਭਈ ਨਾ ये तरावी होंगी ਤਰਾਵੀਆਂ ਵੀ ਹੁੰਦੀਆਂ ਅੱਛਾ ਬੱਚਿਓ ਥੋੜਾ ਹੌਸਲਾ ਤੁਸੀਂ ਕਿੱਥੇ ਬੈਠ ਕੇ ਰੱਬ ਦਾ ਕੁਰਾਨ ਦੀ ਤਾਲੀਮ ਹਾਸਲ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ यानी कि शहीद है जनाब वाला कुरान मजीद यानी कि काफ़ी हद तक शहीद और सपारे काफ़ी हद तक शहीद हम बहुत ज्यादा जरूरत है क्योंकि बच्चे की तादाद जो है ना दिन ब दिन बढ़ती बनी है। ਗਰਮੀ ਦੀ ਸ਼ਿੱਦਤ ਬਹੁਤ ਆ पंखा नहीं है। पूरी आबादी और बस्ती वाले जो कि अल्लाह के कुरान की तालीम इससे मस्जिद के अंदर हासिल करते तरावियां पढ़ते नमाज पढ़ते जामे मस्जिद अली रजी अल्लाह तआला अन्हु। जो अल्लाह ताला के घर को आबाद करता है, अल्लाह ताला उनके घरों को भी आबाद फरमाता है। अल्लाहु अकबर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये चांद तारे ही क्या उनको देखते रह गए, अर्जो समा उनको देखते ही रह गए, पढ़कर रूहुल अमी सूरत वज़्ज़ुहा सूरत मुस्तफ़ा देखते ही रह गए सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ज़ेपी अपने पीछे केड़ी चीज़ है इस टाइम? मुबीन भाई यकीनन इस टाइम अकल तसव्वुर नहीं कर रही। जामिया मस्जिद जो कि सलाब 2010 के अंदर शहीद हुई और उसे हालत के अंदर कायम दायम, लेकिन आबादी वाले का जनून और जज्बा देखो कि माशाल्लाह नमाजा रमज़ान के अंदर तरावियां और उसी तरह अल्लाह के कुरान तलीम हासिल करने वाले बच्चे और बच्चियां। इन्ना पोर्शन ही नहीं है जो बारिश आती है सब तो पहले बारिश का दाखला जो इस जगह तो शुरू हो जाता है। वजह की है किरण दी जनाब वजह वा कच्चियां इट्टां सी बेशक ही और फिर छत देखी कि माड़ा या मेरा ख्याल है कि इन्हू हिला दिता जावे ते बिल्कुल एक और चीज दिखाओ आ देखो जे भाई आ बाला पाया होया जिहदे विच ऊपर पूरी शतीरी खड़ी है बेशक वो भी लकड़ी दी। सारे बच्चों को अस्सलाम वालेकुम। मुबीन भाई देखो बच्चों थोड़ा हौसला तुसी किथे बैठ के रब दा कुरान दी तालीम हासिल कर रहे हैं। बेशक ही और फिर मुबीन भाई जनाब देखो कि अपने बड़े बड़े सतून लैंटर पा के सरिये पा के दिते जाते और एक सफेदे दे जरिए इनका सतून बनाया गया। जी ज़ोपी और दरवाजा देखा ज़ोपी की किस हालत के अंदर है मस्जिद। बेशक ही अल्लाहु अकबर। और ज़ोपी दिलों खड़ के डर लग रहा है इस टाइम मस्जिद के और आजो एक बार मुबीन भाई जनाब वाला के बाहर आ जाओ और उस तो बाद जनाबे वाला नाल ही अपने सारे बच्चों भी कढ़िए क्योंकि इतने गर्मी की शिद्दत बहुत है जी। बच्चों सारे कुरान जी बंद करके ना कुरान जी इत्थे पे रहन दो और अपने सिपारे हत्थां पकड़ बाहर आओ दुआ करिए अल्लाह पाक सारे नाल अपने सिपारे और कायदे भी लेके आए हो। लो जी मुबीन भाई मैं कहना सब तो पहला तो पूरी आबादी वाले और बच्चों को सलाम आ कि यकीनन आप 2 तो 2.5 मिनट मस्जिद के अंदर खड़े हैं तो इंतहाई शदीद गर्मी और पसीना आया बेशक, लेकिन जनाबे वाला पूरी आबादी और बस्ती वाले जो कि अल्लाह के कुरान की तलीम इससे मस्जिद के अंदर हासिल करते तरावियां पढ़ते नमाज पढ़ते हुण मुकम्मल जनाब वाला इहदी हिस्ट्री और तफसील आप खुद आबादी वाले दसन। अस्सलाम वालेकुम चाचा जी, कैसी थोड़ी सेहत भी है ते कितनी देर तो तुसी अल्लाह दे घर इसे तरह हालत दे अंदर बैठे हैं अल्लाह दे घर दे अंदर? असां अपने तो हुण असां बैठे हैं बड़े तकरीबन गर्मी के साथ 2 घंटे बैठे हैं। बस कितने साल हो गए इस मस्जिद नु बनी हुई? ये 6 साल थी गन सैलाब दे दौरे। अच्छा 10-15 साल। अच्छा अल्लाह अकबर। ज़ेपी बस्ती वाला दा जज्बा देखो कि माशाल्लाह इदां दी जगह दे अंदर भी बैठ के कर रहे हैं। क्या इत्थे तरावी भी हुंदी है भाई? ना ये तरावी होंगी है। तरावियां भी हुंदी है? अच्छा ये होंगी है। इससे हालत दे अंदर जिनके इस जगह दे अंदर नमाज पढ़दे हैं तरावी दी। बिल्कुल तरावी च अंदाजा किन्ने क बच्चे ते बड़े आके जमा हो जांदे हुंदे हैं? इत्थे अंदाजा 50 यानी कि 50 यानी कि माशाल्लाह अल्लाह अकबर। यानी कि ज़ेपी हैरानगी इस चीज दी कि ना पक्खा वा ना फर्श आ ना अरश आ। बेशक नाल मुबीन पे कारी साहब भी खड़े ने। कारी साहब खुद दसोगे कि किदां कारी साहब बच्चों को पढ़ा रहे हो, कितनी की मुश्किलात का सामना कर रहे हैं? काफ़ी दिनों से गर्मी का जो सिलसिला आज का चल रहा है बहुत ज़्यादा सख्त गर्मी है और कंडीशन आपके सामने है जिस तरह आप देख रहे हैं ईंटें भी कच्ची हैं और यहाँ तो अगर एक भी ईंट हिला दें तो छत नीचे गिरने का बेशक खदशा है। जी जी। तो 10-15 साल तो हो गए हैं ये हम मेहनत कर रहे हैं, कोशिश कर रहे हैं। आपसे भी यही अपील है कि ये सेटिंग जितना बेहतर जल्दी हो सकती है करा दें इंशाअल्लाह ताला। दूसरा कर से जी जो बारिश आती है उदो रे की कैफियत हालात पैदा होंदे हैं? तभी तो बारिश सारी अंदर आती है, पानी सारा अंदर आती है, बस बहुत मुश्किल होती है, बहुत मुश्किल होती है। और कारी साहब जब खसूसी तौर पर जब अंधेरी और तूफान चलता होगा उस वक्त तो मेरा ख्याल है बड़ा दिल हिला देने वाला वाक़या पैदा होते होंगे कोशिश कि करते बच्चे हैं, हाँ जी कोशिश करते हैं, एक्टिव रहते हैं ताकि बच्चे महफूज रहें। ज़ेपी बादी वाला ने नाम पता है कि मस्जिद रखा जामे मस्जिद अली रजी अल्लाह तआला अन्हु। अली मुर्तज़ा शेर खुदा हैदर करार करार अली। सुभान अल्लाह। मुबीन भाई जनाब वाला
मैं कहता कि जो ऐसे ऐसे नाम पैदा होना, शेर खुदा, हैदर करार, हज़रत अली उल मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह तआला तो जिंदा दिन मिसाल कि अल्लाह पाक ने फिर ऐसे जज्बात भी अगे लोगों ने उता किए हुए हैं अल्लाह किन्ना, यानी कि मैं कहता कि गर्मी के अंदर इस पूरी आबादी ਨੂੰ ਅਸੀਂ सलूट पेश करांगे जी। और जो पे बेशतर बच्चों के ਜਿਹੜੇ ਸਪਾਰੇ ਆ ਨਾ ਉਹ ਦੇਖੋ किस हालत ਦੇ अंदर आ। यानी कि शहीद अल्लाह है जनाब वाला कुरान मजीद, यानी कि काफ़ी हद तक शहीद और सपारे काफ़ी हद तक शहीद। और फिर मुबीन भाई जनाब वाला मेन जी कि गर्मी की हालत के बैठ के पढ़ना, ये मैं कहना सब तो बड़ी अपनी ये कुर्बानी दे रहे हैं। क्योंकि दूसरा मुबीन भाई भाई ਤੁਹਾਡੇ बकौल करो मस्जिद की कितनी की ज़रूरत है तकरीबन? इतना बहुत ज़्यादा ज़रूरत है क्योंकि बच्चे की तादाद जो है ना दिन ब दिन बढ़ती बनी है। जी जी ज़्यादा थी नहीं बनी है साकू मस्जिद की किल्लत है जी। बाल इतम जिस टाइम पढ़दन बहुत तंगी महसूस थी है। और फिर मुबीन भाई जनाबे वाला अल्लाह का घर वो है कि जनाबे वाला अपने घर दी साफ सुथरा कमरा होवे ना, आप सारे कमरे छोड़ के कहना यार भाई इत्थे एसी लग्या, इत्थे जनाबे वाला पुरसकून माहौल है, बैड पिया, सोफा पिया, इस कमरे अंदर आप बैठिए। इदा ही मस्जिदां दा अज दे दौर दे अंदर मस्जिदां दी भी सूरत हाल ये बन गई कि जिथे पुरसकून माहौल होवे ना, पंखा लग्या होवे, क्लीन विषय होन, बिल्डिंग बनी होवे, तो खुद ब खुद उत्थे नमाजियां दा इजाफा हो जांदा हो जाता ज़े नाल फिर इबादत दा सुकून भी दुबाला हो जाता, मज़ा दुबाला हो जाता। हुण मैं कहंदा कि खुदा ना खासा इदा एक मिसाल दा गर्मी है ना, अचानक नेरी तूफान आ जाए तो पूरे जिन्ने भी बच्चे हैं सारे दे वालदैन ये परेशान हो जाना कि बई साडे क्या बच्चे उत्थे महफूज भी है या नहीं, क्या अल्लाह माफ करे कोई छत दा तो नहीं नुकसान होया, क्या कोई दीवार दा तो नहीं नुकसान होया, क्या कोई उत्ते इंटां दा नहीं आके गिरियां जी। और जो भी तुसीं देखिया दरवाजा टुटिया, मस्जिद दी दीवारां टुटियां, ते तुहानूं पता है इत्थों रात नूं मेरा ख्याल है कोई जानवर वगैरह भी गुजरदे टपदे लंघदे होने, कुत्ता बिल्ला हो गया ये चीज़ां। ते अपने घरां दे अंदर तुहानूं पता नहीं अपने घर कुत्ता वड़ जावे ते सारा घर परेशान हो जांदा कि इस बर्तन च ना मूंह वज गया होवे, ते इत्थे तां रब दे कुरान पे हुंदे आ सुहेब भाई। और एक होर चीज़ तुहानूं दिखानी है, इधर आज पे देख रहे पसीना, आ देखो आ सारी इस टाइम शर्ट जिहड़ी पसीने ना भरी है, वजह की कि गर्मी की शिद्दत बहुत है, पंखा नहीं है। दुआ करा करो अल्लाह सुने सानू महशर दी गर्मी तो अल्लाह महफूज रखे, वो जड़ी इहदे नालों करोड़ां गुना ज़्यादा होनी है। बेशक। और मुबीन भाई काफ़ी बच्चों के ना देखिया कि सपारे और कायदे शहीद हाँ। अज साडा जिहड़ा कि मस्जिद के हवाले नाल सपारे और कायदियां वास्ते सर गुलाम अहमद और मैडम जाहिदा फिरदौस एंड फैमिली की तरफ 1500 रुपया कारी साहब के हवाले करांगे, ताकि कारी साहब जिहड़े बच्चों को कुरान भी शहीद आ उन्होंने पूरे किए जान, जो कोई निक्की मोटी होर चीज़ की कमी हो यानी कि पूरी की जाए। बाकी इंशाल्लाह मजीद अल्लाह देखना बच्चों तुसी भी दुआ करनी है, कारी साहब भी आबादी वाले भी, कि अल्लाह उरे खूबसूरत एक घर बनवा दे ताकि पंखे की, कलीना की, बिल्डिंग की, हर चीज़ की परेशानी दूर हो जाए। इतों फिर बुलंद आवाज़ ना हय्या अला सलाह हय्या अल फलाह दियां आवाज़ां गूंजन। या अल्लाह जो मस्जिद के लिए ताउन कर रहे हैं उनको बेहतरीन अजर अज़ीम अता फरमा, उनके रिस्क में, माल में, जान में, घर में खैर व बरकतें अता फरमा, उनकी परेशानियों को दूर फरमा, नेक मकासद में कामयाब फरमा। या अल्लाह जितने भी ये मस्जिद से ताउन कर रहे हैं उनको बेहतरीन अजर अज़ीम अता फरमा। या अल्लाह हम सब इलाके वाले सब ये चाहते हैं कि जल्द अज जल्द मस्जिद बन जाए, बहुत खूबसूरत बन जाए। या अल्लाह मस्जिद को पाए तकमील तक पहुँचा, मस्जिद को जल्द अज जल्द पाए तकमील तक पहुँचा। जो बनवा रहे हैं, जो दे रहे हैं, उनको बेहतरीन अजर अज़ीम अता फरमा, उनके नेक मिशन में मज़ीद कामयाबी अता फरमा, मज़ीद तरक्कियाँ अता फरमा। या अल्लाह उनके जितने भी दुआ हम मांग रहे हैं या अल्लाह उनके लिए अल्लाह ताला अपनी बारगाह के अंदर शर्फ़ कबूलियत अता फरमा। अल्लाहुम्मा रब्बना तक़ब्बल दुआ। लगाते हैं नारा ईमान वाले, मोहम्मद हमारे बड़ी शान वाले, नारा तकबीर, नारा रिसालत, नारा हैदरी।